नमस्कार मित्रों, आज ये मुलेठी का टुकड़ा मेरे पास है। इसके बहुत ही सारे फायदे हैं। यदि खांसी जुकाम है तो जरा सी मुलेठी लो, चबा चबा कर खाते रहो तो भी बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा। लेकिन जो छोटे बच्चे हैं, खांसी नहीं जा रही है तो उनको ज़रा सा उबाल कर दे सकते हैं। जैसे 1 कप पानी लें, उसमें ज़रा सी मुलेठी उबाल करके दें। अच्छा, बड़े हैं और सूखी खांसी है तो शहद के साथ भी दे सकते हैं। मुलेठी का चूरन दिया जाएगा शहद के साथ। यह भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। गले बैठने के लिए भी बहुत अच्छा है। मुलेठी को चूसने से भी गले का बैठना ठीक हो जाता है। और आपके स्प्रम वगैरह यानी उसके लिए भी बहुत अच्छी दवाई है ये। इसका चूरन ही इस्तेमाल करा जाता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। इसके साथ ही मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।